अगर कहीं आपको रात में काला कुत्ता नजर आ जाए तो ये काम जरूर कर ले, वरना आपकी जान को भी खतरा हो सकता है। क्योंकि हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि कुत्ते भी जिन्नात में से होते हैं, मगर वो कमजोर किस्म के जिन्नात होते हैं। इसलिए अगर खाना खाते वक्त तुम्हारे पास कोई कुत्ता आ जाए तो उसे खाना दे दिया करो। एक दफा हजरत अली अपने दोस्तों से पूछने लगे, क्या तुम जानते हो कि जिन्नात कैसे दिखते हैं? आपके दोस्त फरमाने लगे कि हुजूर आप ही बता दीजिए। तो हजरत अली ने इरशाद फरमाया कि शरीर और काले कुत्ते ही जिन्नात होते हैं। एक हदीस के अंदर हमारे नबी का फरमान है कि अगर नमाज के दौरान काला कुत्ता तुम्हारे सामने से गुजर जाए तो तुम्हारी नमाज टूट जाएगी, क्योंकि काला कुत्ता शैतान होता है और शैतान जिन्नात की औलाद में से है। और दोस्तों, जब भी रात में आपके सामने काला कुत्ता आ जाए तो आप आयतल कुर्सी पढ़ लें और वीडियो को लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें।